नमस्कार दोस्तों, एक बार बहुत बहुत स्वागत है आपके अपने डॉक्टर श्रम शास्त्र के चैनल पर। जैसा कि आप देख रहे हो, आज मैं एक ऐसे प्रोडक्ट के बारे में आपको उसके बारे में सारी चीज़ बताने और समझाने जा रहा हूँ जो कि बहुत ही, मैं पहले ही बता दूँ, वो बहुत ही नुकसानदायक है। तो जो भी उसको यूज़ कर रहे हैं या जिन्होंने उसको यूज़ किया, तो उसके बारे में उनका जानने का पूरा राइट है कि वो कितना आपके लिए नुकसानदायक है और कितना वो आपको हार्म पहुंचा सकती है। और जिनको पहुंचाई, मैं उसके बारे में भी आपसे शेयर करूंगा। तो फिर वीडियो को स्टार्ट करते हैं। इसी के साथ दोस्तों मैं बता दूं, अगर आप मेरे चैनल पे पहली बार हो, इस वीडियो को पहली बार देख रहे हो, तो इस चैनल को सब्सक्राइब करना, जो बगल में लाल कलर का बटन है इसको करना मत भूलना, जिससे कि मैं हमेशा मेडिकल और हेल्थ से रिलेटेड अच्छी अच्छी वीडियोस आपके लिए लेके आता हूँ। तो आप हमेशा मेरी अच्छी वीडियोस देख सकोगे। बगल में जो बेल आइकन है उसको प्रेस कर दें, जिससे कि आपको सबसे पहले नोटिफिकेशन आएगा मेरी वीडियोस का, और आप ऐसे मेडिकल हेल्थ रिलेटेड वीडियोस अच्छे अच्छे आप देख सकोगे अपने लिए मेरे द्वारा। साथ में अगर पुराने हो तो ढेर सारी जो प्रीवियस वीडियोस जो पड़ी हुई है उसको भी विजिट करना, जिससे कि वो आपके में भी ढेर सारी वीडियोस में आपके नीड की होंगी, तो उसको विजिट करो। बाकी वीडियो अभी स्टार्ट करते हैं। जैसे कि मैं बता दूं, आज मैं एल्टुरेक्स के बारे में आपको बताने वाला हूँ कि ये क्या है, कैसे नहीं है, क्या है इसके बारे में सारी चीजें मैं आपको उसकी खुल के सारी चीज बताने वाला हूँ। तो जो इसको यूज करते हैं वो इस वीडियो को बहुत ही ध्यान से एक एक चीज को सुनेंगे और जानेंगे इसके बारे में। जो इसको यूज करने वाले हैं तो वो भी ध्यान से सुनेंगे। जो इसको यूज कर चुके हैं मैं उनकी भी सारी चीज बताऊंगा कि इसका कितना नुकसान है, कितना ये नुकसान करती है आपको, कितना साइड इफेक्ट पहुंचाती है। तो ये एल्ट्रोक्स टी एक प्रकार की कफ सिरप, कोडीन सिरप मानी जाती है, और ये कोडीन सिरप यानी कि कफ सिरप ही है खांसी के लिए बेसिकली। पर इसको कुछ लोग गलत पर्पज में यूज करते हैं, फॉर नार्कोटिक ड्रग्स, यानी कि नशे के लिए इसको प्रयोग करते हैं। तो जो भी नशे के लिए प्रयोग करता है उस वीडियो को ध्यान से सुनेगा और एक एक चीज ध्यान से समझेगा कि ये कितना आपके लिए नुकसानदायक है अगर आप इसको नशे के वे में यूज करते हो। साथ ही साथ जो इसको खांसी के लिए यूज करते हैं वो भी जाने इसके बारे में और इसको ना यूज करें, क्योंकि ये कोई एक डॉक्टर प्रिस्क्रिप्शन दवा नहीं है। मैं पहले बता दूं, कोई इसको डॉक्टर प्रिस्क्राइब नहीं करता है। हाँ, जो लोग इसको प्रिस्क्राइब करवाते हैं या जो लोग इसको खुद जाके मेडिकल शॉप से लेते हैं, नाम से मांगते हैं इसको, तो मैं बता दूं कि इसका इतना बुरा प्रभाव आपकी बॉडी पे पड़ता है। ये आपकी लीवर, किडनी और यहाँ तक कि कई ऐसी बीमारियां ये आपको लेके आता है, क्योंकि इसमें जो ड्रग मिला हुआ है, जो इसमें कोडीन फॉस्फेट और साथ में ट्रिप्लोडीन हाइड्रोक्लोराइड है, उसका बहुत ही बुरा असर आपके बॉडी पे पड़ता है। ये देखो, मैं बेसिकली बता दूं, इसमें जो कोडीन फॉस्फेट है ये हर सिरप में होता है खांसी की, पर जो इसकी मात्रा इसमें मिलाई जाती है, जैसे आप कई सिरप सुने होंगे जो बैन हो गई थी, जिसपे गवर्नमेंट ने बैन लगाया था जब लोग उसको गलत प्रयोग करने लगे थे। फॉर एग्जाम्पल कोरेक्स, पेंसिडल और XYZ, कई सिरप बैन हो गई थी आज से कुछ समय पहले, कुछ साल पहले। तो गवर्नमेंट ने उसे बैन क्यों लगाया? क्योंकि उसको लोग खांसी की जगह और कई गलत यूजेस में ले रहे थे, उसको एज अ नार्कोटिक फॉर्म यानी कि नशे के यूज में ले रहे थे लोग। तो इस वजह से गवर्नमेंट को उसको बैन करना पड़ा, और बैन करने के बाद में कुछ कंपनियां ने ऐसी चीप सिरप्स को निकाला मार्केट में, जिससे कि काफी, अगर वो बैन हो गई तो ये सब चलेंगी, तो उनको काफी प्रॉफिट होगा। ये भी एक अच्छी कंपनी की, एल्डर कंपनी की, मैं बता दूं एल्डर बहुत ही अच्छी कंपनी है। तो ये भी एल्डर कंपनी की, किसी छोटे मोटे कंपनी की नहीं है, बहुत अच्छी एल्डर दवा बनाती है। पर जो ये सिरप है एल्डर की, ये जेनरिक है, चीप है और ब्लैक लिस्टेड सिरप में आती है। तो फॉर नार्कोटिक है, तो फॉर्म नार्कोटिक का ये भी। तो इसको जब निकाला, देन इसका भी काफी डिमांड और काफी लोग इसको मांगने और जान गए थे इसके बारे में, फॉर नार्कोटिक फॉर्म में यूज करने के लिए। क्योंकि लोग इसको कफ सिरप में नहीं यूज कर रहे थे, नार्कोटिक फॉर्म में। क्योंकि जो कोडीन फॉस्फेट है ये आपको नशे की मात्रा, मींस कोडीन फॉस्फेट में थोड़ा नशा होता है, पर लोग इसको एक दो चिम्मच नहीं, पूरी बॉटल पीते थे। तो ये जो कोडीन फॉस्फेट है जब आपके बॉडी में जाता है, तो ये कोडीन फॉस्फेट आपके ब्लड के साथ में मिलके क्या बनता है जानते हो? मॉर्फिन। और मॉर्फिन एक प्रकार का ड्रग होता है जो कि हमारे बॉडी में पहुंचने के बाद जो भी हमारी सेंसरी नर्व्स होती हैं, सेंसरी नर्व्स में जाके वो ब्लड के साथ मिलने के बाद मॉर्फिन ड्रग को बनाता है, और बनाने के बाद में जितनी भी हमारी नर्व्स होती हैं उसको वो फ्रीज कर देता है, यानी कि पूरा जाम कर देता है। और जो सेंसरी नर्व्स होती है ना, वो बिल्कुल जाम हो जाती हैं, जिससे हमें नींद आने लगती है और सुस्ती सी लगने लगती है और नशे की हालत में हम पहुंच जाते हैं। जो अल्कोहल काम करता है, अल्कोहल जो करता है ना, उस ही प्रकार का ये कोडीन फॉस्फेट होता है, जो कि ये हमारे बॉडी में जाने के बाद मॉर्फिन बनाने के बाद में सारी सेंसरी नर्व्स को फ्रीज कर देता है और हमें नशे की हालत में पहुंचा देता है। तो इस वजह से ये सब ब्लैक लिस्टेड सिरप और दवाएं हैं, तो जो नार्कोटिक वे में यूज करते हैं कुछ लोग।
तो मैं बताऊंगा कि आप इसको खांसी के लिए भी मत यूज़ करना, और जो लोग नार्कोटिक वे में यूज़ करते हैं तो मैं इसका भी बुरा इम्पैक्ट बता दूं। जो लोग इसको यूज़ कर चुके हैं, काफ़ी लोगों ने इसको यूज़ किया है, तो उनका क्या हुआ है पता है? कई लोगों को अस्थमा अटैक झेलना पड़ा है, कई लोगों को लीवर किडनी भी खराब हो गई, कई लोगों को कई दिक्कतें आ गई हैं। जो मेजर प्रॉब्लम्स मैंने देखी अपने इस ड्यूरिंग ईयर्स में, वो मैं आपके साथ शेयर कर रहा हूँ। जो लोग इसको यूज़ करते थे नार्कोटिक यानी कि नशे के फॉर्म में, जो लोग इसको यूज़ करते थे, कई लोगों को अस्थमा अटैक पड़ा है, कई लोगों को लीवर किडनी खराब हो गई है और ना जाने क्या क्या हुआ है। तो जो लोग इसको यूज़ करते हो नशे के फॉर्म में, तो यार बंद कर दो, ऐसे फॉर्म में मत यूज़ करो। बाकी खांसी के लिए भी कोई भी इसको मत लेगा, मेरा रिकमेंडेशन है ये आपसे। आप खुद समझदार हो, खुद होशियार हो, क्या करना चाहिए क्या नहीं करना चाहिए आप खुद जानते हो। मैं यही कहूंगा कि बाकी एक और इसमें है ट्रिप्लोडीन हाइड्रोक्लोराइड। ट्रिप्लोडीन हाइड्रोक्लोराइड ये एक प्रकार का साल्ट ऐसा होता है कि जब ये कोडीन फॉस्फेट के साथ जब मिलाया जाता है तो ये इसकी जो नार्कोटिक यानी कि नशे की मात्रा होती है वो और बढ़ा देता है। तो जो पहले और बैन हुई है उसके बाद जो ये निकाली गई है, ये और भी नशा करती है। कोडीन फॉस्फेट ब्लड के साथ मिलता है, क्या बनता है? मॉर्फिन। मॉर्फिन के बाद जब ट्रिप्लोडीन हाइड्रोक्लोराइड जब मिल जाता है तो और भी मात्रा उसकी बढ़ा देता है, और वो 2 mg यानी कि जो सीरियस और एनेस्थीसिया वाले केसेस होते हैं, बिल्कुल आदमी बेहोश हो जाता है, उस केसेस के लिए ये सब मतलब समझ सकते हो कि अभी जो मैंने फार्मूला बता दिया, मॉर्फिन, कोडीन फॉस्फेट और ट्रिप्लोडीन हाइड्रोक्लोराइड फॉर एनेस्थीसिया नार्कोटिक टाइप्स ड्रग्स। तो ऐसे टाइप की ड्रग है। तो नार्कोटिक फॉर्म जो भी इसको यूज़ करते हैं मत यूज़ करें, मेरा यही सजेशन रहेगा उनके लिए। बाकी जो उसको खांसी के लिए लेना चाहते हैं या खांसी के लिए कोई भी अगर सजेस्ट करे इसको तो मत लेना। मैं यही कहूँगा कि इससे अवेयर रहना। बहुत ही वेस्ट सिरप है। तो कंपनी अच्छी है एल्डर, पर इसको जो चीप और ब्लैक लिस्टेड में आती है तो फिर यही बस इसकी खराबी है और कोई खूबी नहीं है। तो मैं यही कहूँगा कि इसको जो लेते हैं वो नहीं लेंगे, और जो सोच रहे थे लेने के लिए वो बिल्कुल नहीं लेंगे। नशे के फॉर्म में जो ले रहे हैं वो बंद कर दें, वरना बहुत ही बुरा उनकी बॉडी पे बहुत ही बुरा असर पड़ेगा। जैसे मैंने बताया, अस्थमा अटैक पीने के बाद कभी भी पड़ सकता है इसको, क्योंकि सीधे जाके ये आपके ब्लड सर्कुलेशन में मिलती है और आपकी जो सेंसरी नर्व्स होती है उसको फ्रोज कर देती है। तो बहुत ही बुरा रहेगा ये आपको पीने के लिए। जो पीते हो आप लोग नशे के लिए मत यूज़ करो। बाकी जो खांसी के लिए यूज़ करना चाहते हो वो भी मत यूज़ करें कि कोरेक्स नहीं मिल रही है, कुछ ऐसी दवा नहीं मिल रही है जो खांसी के लिए बहुत अच्छी रहती थी तो उसकी जगह एल्टूरेक्स ले लिया, कोई आपको दे रहा है तो ऐसी मत लेना, बिल्कुल मत लेना। ठीक है, मेरा ये सजेशन रहेगा आपसे। बाकी आपको कोई भी सवाल रहेगा इससे रिलेटेड या किसी भी चीज़ से रिलेटेड या किसी भी ड्रग के बारे में यानी कि नार्कोटिक चीज़ के बारे में आप जानना पूछना चाहते हो, या कोई भी दवा या किसी भी डॉक्टर के प्रेस्क्रिप्शन से रिलेटेड या कोई भी चीज़ आप जानना, किसी दवा के बारे में आप जानना या पूछना, या किसी भी रोग या मर्ज यानी कि डिजीज के बारे में आप पूछना मुझसे चाहते हो, तो आप सीधे मुझसे कांटेक्ट कर सकते हो मेरे इस वीडियो या मेरे किसी भी प्रीवियस वीडियोस पे कमेंट करके। मैं जैसे आपको 24 आवर्स के अंदर जवाब देता हूँ, मैं आपको हमेशा 24 आवर्स के अंदर ही जवाब दूंगा। अगर मैं बाई चांस नहीं दे पाता तो प्लीज मुझे उस पर रिप्लाई जरूर करना कि सर आपने जवाब नहीं दिया, प्लीज गिव मी रिप्लाई, देन मैं आपको तुरंत नेक्स्ट 24 आवर्स के अंदर रिप्लाई दूंगा। बाकी जो इंस्टाग्राम पे फॉलो कर रहे हैं, जो मेरा ढेर सारे वहाँ क्वेश्चन पूछते हैं तो आप वहां पूछ सकते हो, या मेरे मेल्स पे जो लोग क्वेश्चन यहाँ नहीं पूछ पाते तो जो मेल्स पे पूछते हैं तो आप मेल्स पे भी मुझसे पूछ सकते हो। और मैं यही कहना चाहूंगा कि इससे अवेयर रहो, बाकी ऐसी चीजों से बचो, और ऐसा कोई अगर आपको कहे या सजेस्ट करे तो उसको समझ लो ना कि आपको क्या करना है या क्या जवाब देना है, या आप खुद ही अवेयर रहो। इस वजह से मैं आपको ये चीज बता रहा हूँ। तो फिर आई होप वीडियो आपको अच्छी लगी होगी। लाइक करना, ज्यादा से ज्यादा शेयर करना, जिससे कि जो लोग इसको नहीं जानते तो उसके बारे में जाने, जो लोग इसको यूज कर रहे हैं वो भी इसके बारे में जाने कि इसका कितना साइड इफेक्ट और कितना ज्यादा नुकसान है। बाकी तो आप नार्कोटिक फॉर्म में यूज अगर कर रहे थे या कर रहे हो तो खुद ही अपने बॉडी को खराब कर रहे हो, पर जान लो कि इसको पीने के बाद और कितना खराब हो सकता है और क्या क्या हो सकता है। ऑन स्पॉट आपकी डेथ हो सकती है ड्यू टू अस्थमा अटैक्स या लीवर किडनी के अटैक, यानी कि उसकी खराबी की वजह से। तो मत यूज करो, क्योंकि भाई लाइफ एक है तो उसको अच्छे से एंजॉय करो। जो भी दिक्कत है उसको सॉल्व आउट करो, प्रॉब्लम्स को सोल्यूशन निकालो, सॉल्व आउट करो। ये सब चीजों को पीने की या ऐसे ड्रग्स यानी कि ड्रग्स लेने की या ऐसे नशे करने की क्या जरूरत है। लाइफ एक है, उसको अच्छे से एंजॉय करो, चीयर्स करो, गेयर अप करो। बाकी बी अवेयर, बी सेफ, और मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में आपको डॉक्टर शिवम शास्त्री के चैनल पर। टिल देन गाइस, कीप सपोर्टिंग, कीप वाचिंग टू योर डॉक्टर शिवम शास्त्री। बी अवेयर, बी सेफ।